सोने की घड़ी, जेबर। जल्दी चल यार, कोई देख ना ले। अभी बस चोरी करनी ही रह गई थी बाकी ईशान भाई। गया, उसने क्या कहा था? इस घर में एक बूढ़ी औरत रहती है, वो भी सो रही है। आजा आजा, खाना खाना। चल चल। चोरी का सामान यहीं रख दे, हम लोग इस घर में चोरी नहीं करेंगे। अरे यार क्या हुआ तुझे? कौन हो तुम लोग? अम्मा, हम लोग चोर हैं, तुम्हारे घर में चोरी करने आए थे, लेकिन अब हम इस घर में चोरी नहीं कर सकते। क्यों? हमने तुम्हारे घर का ये नमक खा लिया, और किसी का नमक खाकर नमक हरामी नहीं करनी चाहिए। जब तुम्हें पता है ईशान भाई नमक खाने के बाद गद्दारी नहीं करते तो नमक खाया क्यों? चोरी का धंधा भी ठीक से नहीं कर पा रहे हो आप ईशान भाई। क्या गुंडा बनेगा रे तू?